हाँ तो भाई करते हैं इसको अनबॉक्स। Alright, so hey what's up everybody, it's your S with another vlog and हर बार की तरह आज का व्लॉग भी अपना बहुत ही शॉर्ट व्लॉग होने वाला है, क्योंकि आज अपन इस व्लॉग में इसको अनबॉक्स करने वाले जो कि मैंने ऑनलाइन परचेस किया था एंड जो कि काफ़ी दिनों पहले आ चुका था। तो आज के इस व्लॉग में अपन इसको अनबॉक्स करने वाले एंड देखते इसमें क्या क्या है और क्या नहीं। एंड हाँ, अपने पास गाड़ी तो नहीं है एंड समर सीजन भी चालू होने वाला है, तो बाहर बहुत गर्मी एंड धूप रहने वाली है, तो अपन ब्लॉग्स जो है सिर्फ घर पे बनाने वाले। तो देखते, अपने को मालूम है कि सपोर्ट तो ज़्यादा कुछ मिलेगा या नहीं पता नहीं, बट अगर आपको ब्लॉग्स पसंद आएंगे अपने तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर देना। तो अभी जल्दी से चलते हैं, अनबॉक्स करते हैं अपने जो मैंने मंगवाया था उस मॉन्ट को एंड उसमें देखते हैं क्या क्या है। हाँ तो भाई करते हैं इसको अनबॉक्स एंड देखते हैं इसमें क्या क्या है और क्या नहीं। वैसे मैंने इसको पहले से ही अनबॉक्स करके रखा है, तो वापस से इसको अनबॉक्स करते हैं। तो सबसे पहले अपने को इसमें मिलता है ये वाला केस, जो कि इस पे ही सब कुछ टिका हुआ है एंड अपन इसको हेलमेट में लगा सकते हैं। हेलमेट तो फिलहाल मेरे पास नहीं है, बट उसका भी कुछ ना कुछ जुगाड़ कर ही लेंगे अपन। एंड इसको मैं अभी यूज़ नहीं करने वाला, क्योंकि अपने पास बाइक तो है नहीं और कभी कभी पापा की स्कूटी मिलती है तो उससे कभी कभी घूम लेता हूँ, तो ज़्यादातर मैं यूज़ नहीं करूँगा। पर देखते, अगर हेलमेट का जुगाड़ हुआ तो आसपास की चीज़ें एक्सप्लोर करने में मेरे को बहुत मज़ा आएगा और उसकी व्लॉग बनाने में भी मेरे को बहुत मज़ा आएगा। तो देखते, तो फर्स्ट तो अपने को इसमें ये मिलता है। एंड अगर आप ये वाला माउंट परचेस करते हो अपने कौन से भी फ्लिपकार्ट या अमेज़ॉन से, तो आपको यही लेना है, क्योंकि इससे आपको एक मोबाइल होल्डर भी मिलता है। एंड ये मोबाइल होल्डर इसलिए लेना चाहिए क्योंकि देखो यहाँ पर इसके यहाँ पर ग्रिप है एंड इससे अपना मोबाइल जो है बचा रहेगा, प्रोटेक्टेड रहेगा एंड गिरेगा नहीं, हिलेगा नहीं, जो कि बहुत अच्छी बात है। इसलिए मैंने ये माउंट परचेस किया। तो ये भी मिलेगा, ये है नट और लास्ट है ये वाला नट, तो ये भी अपने को मिलता है। बस खत्म, इसमें और ज़्यादा कुछ नहीं है। तो अभी मैं नॉर्मली बता देता हूँ कि इसको यूज़ कैसे करते हैं एंड अगर इस पर पूरा वीडियो अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड व्लॉगिंग के रिलेटेड आपको कुछ टॉपिक्स के टॉपिक्स में हेल्प चाहिए तो आप नीचे कमेंट में बता सकते हो, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। वैसे ही मैं अभी समर चालू है तो बाहर तो कुछ जा नहीं सकते, तो यहीं पर ही अपने घर में बैठ के वीडियोस बना लेंगे। तो हाँ, अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप कमेंट में मेरे को बता सकते हो। तो सबसे पहले आपको ये लेना है, ये जो मिलता है अपने साथ, इसको ऐसे अटैच करना है। ये लग गया, उसके बाद आपको ये वाला जो नट है वो यहाँ से नहीं तो ये अगर यहाँ से लगाओगे देन ये हिलेगा, जो कि हिलना नहीं चाहिए। तो ये यहाँ से लगाने का, उल्टे साइड से, एंड इसको सिंपली आपको यहाँ से घुमा लेना है एंड फिट कर देना है। हो गया, बहुत ही इजी। एंड अभी बारी आती है इस मोबाइल होल्डर की, इसमें अपने को अपना मोबाइल जो है वो फिट कर लेना है। सिंपली बहुत ही इजी होता है, ऐसे करके। अभी अपना जो मोबाइल है वो लग चुका है एंड अभी इसको फिट करने की बारी है। बस आपको एक चीज़ का जो है ध्यान रखना है, वो है ये मोबाइल जो है अपना टेढ़ा नहीं बिठना चाहिए, वरना वीडियो जो है अच्छा नहीं आएगा। तो इसे स्टेबल रखना है, स्टेडी रखना है एंड टेढ़ा नहीं आना चाहिए वीडियो। अभी ये पूरी तरीके से रेडी हो चुका है एंड अभी इससे आप गोप्रो से शूट कर सकते हो। ये गोप्रो बहुत ज़्यादा महंगा रहता है एंड अपन अफोर्ड नहीं कर सकते, तो आप इसके साथ गो थ्रू कर सकते हो। एंड ये मेरे को पड़ा है सिर्फ 600 रुपये में। अभी के टाइम को 600 रुपये में मिल रहा था तो मैंने ऑर्डर कर लिया। तो हाँ, आप इससे गो थ्रू कर सकते हो अगर आप गोप्रो अफोर्ड नहीं कर सकते। मेरे लिए बहुत एक अच्छी बात है जो है मेरा व्लॉगिंग सेटअप है जो पूरा हो चुका है। मेरे को व्लॉगिंग में जो जो भी चीज़ें चाहिए थी मेरे को पूरी मिल गई है। कि मैंने ये कैसे किया वो भी मैं एक वीडियो में बताऊंगा। अगर आपको भी वैसी ट्रिक चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करना एंड उसकी ट्रिक भी मैं दूंगा कि आपको पूरा व्लॉगिंग सेटअप कैसे बनाना है अपना खुद से ही। एंड मैं सोच रहा हूँ कि मेरी व्लॉगिंग सेटअप, जो भी मेरा व्लॉगिंग सेटअप है उस पर एक वीडियो बना दूँ, कि मेरे पास
व्लॉगिंग सेटअप जितना भी होगा वो मैं सारा दिखा दूंगा, ट्राइपॉड माइक जो हो गया, एंड चीपेस्ट कॉस्ट में अपना व्लॉगिंग सेटअप पूरा कैसे करें इस पर भी वीडियो आने वाला है। तो अपना समर सीजन जो है ऐसे ही जाने वाला है, जो कि अपन घर पे ही व्लॉग्स बनाएंगे, जो कि रहेंगे अपने मतलब कि व्लॉगिंग के रिलेटेड टॉपिक्स रहेंगे। तो आई होप आप इंटरेस्टेड होंगे आगे के वीडियोस के लिए। अगर हाँ तो मेरे को यस लिखना कमेंट में, एंड शेयर करना इस वीडियो को। आई होप आज का ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना एंड अपने फ्रेंड्स में शेयर करना। मिलते गाइस जल्दी किसी शॉर्ट व्लॉग में, एंड बाय बाय। आज के व्लॉग में इतना ही था, क्योंकि मैं ज़्यादा कुछ बना नहीं सकता, क्योंकि आपको पता ही है रीज़न। तो बस बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। भाई ये निकलता कैसे है? अरे निकलना